अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे और आपके बर्ड्स भी बहुत अच्छे से ब्रीड कर रहे होंगे। ब्रीडिंग सीज़न स्टार्ट है माशाल्लाह से, और उम्मीद करता हूं कि सबके बर्ड्स बहुत अच्छे से होंगे। ब्रीड जारी है दोस्तों। तो आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके आया हूं जिसका टॉपिक है हाउ टू इंक्रीज़ बर्ड्स साइज़ बगीज़। आप देख सकते हैं कि मेरे बर्ड्स का साइज़ नॉर्मल साइज़ से काफ़ी बड़ा है दोस्तों। मैं आज आपको बताऊंगा कि इनके पीछे राज क्या है। तो आए दोस्तों, मैं आपको अपने बर्ड्स पकड़ कर दिखाता हूं कि उनका साइज़ कितना है और किस वजह से ज़्यादा है। ये देखिए व्यूअर्स, आप देख सकते हैं माशाल्लाह से कितना बड़ा है ये मेल जो है, ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह से। इसी तरह से बहुत हेल्दी और काफ़ी बड़े हैं नॉर्मल साइज़ से मेरे बर्ड्स। ये देखिए व्यूअर्स, ये भी माशाल्लाह बहुत लॉन्ग टेल, काफ़ी हेल्दी, बहुत ही अच्छा पेयर है। ये भी बर्ड है, स्पेंगल का है, नर है ये देख सकते हैं आप। माशाल्लाह से आप ये भी देख सकते हैं, ये फैलो का नर है दोस्तों। तो व्यूअर्स, आपने देखा कि मेरे बर्ड्स का साइज़ माशाल्लाह से नॉर्मल साइज़ से काफ़ी बड़ा है। और मैं इनको डालता क्यों हूँ ये मैं आपको दिखाता हूँ। कॉर्न सिट्टा जिसे बोलते हैं पंजाबी में, और इंग्लिश में इसको कॉर्न बोलते हैं। माशाल्लाह से बहुत ही शौक़ से खाते हैं बर्ड्स, और ये सॉफ्ट फूड के लिए भी इस्तेमाल किए जाते हैं कॉर्न को। इसके अलावा जो पेड़ ब्रीड पर नहीं आते, ब्रीड नहीं करते, उनके लिए भी ये बहुत मुफीद चीज़ है दोस्तों, क्योंकि ये गर्म होती है। सर्दियों में आप रोज़ाना डाल सकते हैं, गर्मियों में आप कभी कभार इसको डालें, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा गर्म होती है। इसलिए ये ब्रीडिंग में भी काफ़ी हेल्पफुल है दोस्तों। माशाल्लाह से आपने देखा कि मेरे बर्ड्स का साइज़ बहुत बड़ा है। मैं इन्हें डेली कॉर्न डालता हूँ, सिट्टा डालता हूँ, और ये बहुत ही शौक़ से खाते हैं। जब बच्चे निकले हों, ये सॉफ्ट फूड के लिए इस्तेमाल होती है। बर्ड्स को खाते हुए बहुत आसानी होती है। इनका डाइजेस्टिव सिस्टम इससे बहुत ही बेहतर रहता है। हम जो दूसरी चीज़ें डालते हैं वो इतनी जल्दी हज़म नहीं होती, जबकि कॉर्न डालने से इनका डाइजेस्टिव सिस्टम भी बहुत अच्छा हो जाता है, और बच्चे माशाल्लाह से जल्दी ग्रो करते हैं। जहां उसने 10 दिन में ग्रो करना है, वहां तकरीबन मैक्सिमम 8 दिन में वो ग्रो करेगा, उतना जितना 10 दिन में करेगा। और इससे इसका साइज भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ होगा। तो मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इसी से मुझे पता चलता है कि मेरी वीडियो कहाँ तक और किस एरिया तक पहुँची हुई है। सो ओके, अल्लाह हाफिज़।